हेलो गाइज़, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। ये वीडियो बेसिकली मैं बना रहा हूँ आरआरबी एनटीपीसी का जो नोटिफिकेशन आया था और जिसके लिए हम अप्लाई करना स्टार्ट कर चुके हैं 14 सितंबर से। ठीक है, ये हमारा ये हमारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये वाला। ठीक है, तो इसके नीचे अगर हम देखें तो हम 13 को ये पब्लिश हुआ था। 13 सितंबर को, 14 से हम अप्लाई कर सकते हैं इसको। ठीक है, और 14 सितंबर से 13 अक्टूबर तक हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब फ़ी का पेमेंट का लास्ट क्लोजिंग डेट जो है वो 14 तारीख को है और 15 तारीख को, इतना तक हम कर सकते हैं। ठीक है, और मॉडिफिकेशन के लिए आपका लिंक खुलाएगा 16 तारीख से 25 तारीख तक। आपकी अगर कोई भी गलती हो जाती है फॉर्म फिल करने में तो आप यहाँ से फिल कर सकते हैं करेक्ट करके उसको। ठीक है, अब नीचे की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ पे हमारी भर्ती किस किस चीज़ के लिए निकली है। एक चीफ कॉमर्शियल कम टिकट सुपरवाइज़र के लिए, स्टेशन मास्टर के लिए, गुड्स ट्रेड मैनेजर के लिए, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के लिए और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए। तो जैसा कि आपको दो जगह दिख रहा होगा, एक ये जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट और ये सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, ये दोनों में आपका टाइपिंग मांगेगा। ठीक है, टाइपिंग मांगेगा 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश वालों के लिए। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे हम देखते हैं क्या कि डिटेल्ड नोटिफिकेशन वैकेंसी के लिए दिया है। इसमें अगर हम देखें तो देखिए, चीफ कॉमर्शियल कम टिकट सुपरवाइज़र के लिए आपका 1736 वैकेंसी है। स्टेशन मास्टर के लिए 994 वैकेंसी है। ट्रेन मैनेजर के लिए 3144, जिसको हम लोग गुड्स गार्ड भी कहते हैं। उसके बाद जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के लिए 1507 वैकेंसीज हैं। सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए 732 वैकेंसी हैं। और ये कुल मिला के कितने हो गए, 8113 वैकेंसीज आपके टोटल हैं। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चलिए, एक सबसे इम्पॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें देखिए ये लाइन जो लिखा हुआ है, ये लाइन को आप देखिए जिसमें घेर रहा हूँ। This includes a relaxation of 3 years in age beyond the prescribed age limit as a one-time measure due to the COVID-19 pandemic। मतलब आपको एक्स्ट्रा 3 ईयर्स का रिलैक्सेशन मिल रहा है। जितना आपको रिलैक्सेशन मिलता है, जैसे ओबीसी में 3 साल का मिलता है तो प्लस 3 ईयर्स और कर लीजिए, उसमें टोटल आपको 6 साल का रिलैक्सेशन मिल रहा है इसमें। किस कारण से? कोविड-19 जो आपका आया था उस कारण से। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं क्या कि स्टेज ऑफ एग्ज़ामिनेशन आपका क्या क्या एग्ज़ाम कैसे कैसे होगा। तो पहले आपका एग्ज़ाम होगा CBT 1। क्या होगा आपका? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट 1। इसमें जो आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स होगा उसके आधार पे आपका होगा CBT 2। ठीक है ना, जब ये दोनों आप क्वालिफाई कर जाएंगे तो आपका उसके बाद होगा टाइपिंग टेस्ट। मैं बताता चलूँ, टाइपिंग टेस्ट सिर्फ वही 2 पोस्ट के लिए है। कौन कौन से? एक जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और एक सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट। ठीक है, सिर्फ उसी के लिए 30 वर्ड पर मिनट आपका टाइपिंग मांगा है। ठीक, अब मैं चलूँ तो ये देख रहे होंगे आप, लिखा हुआ है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। ये सिर्फ आपका स्टेशन मास्टर के लिए है। किसके लिए? स्टेशन मास्टर के लिए। किसके लिए है? स्टेशन मास्टर के लिए है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। ये सिर्फ आपका स्टेशन मास्टर साहब के लिए है। अगर आप ये वाला वैकेंसी के लिए क्वालिफाई करते हैं, इस वाले पोस्ट के लिए क्वालिफाई करते हैं, तो आपको कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट देना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कुल मिला के कितना बच्चा क्वालिफाई करेगा? यहाँ लिखा हुआ है आरआरबी वाइज शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ कैंडिडेट्स फॉर सेकेंड स्टेज CBT सेल बी डन एट द रेट ऑफ 15 टाइम्स द वैकेंसीज। ठीक है, तो टोटल 15 टाइम्स आपका बच्चा को क्वालिफाई करेगा ये CBT 1 में। द शॉर्ट लिस्टिंग फॉर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एंड टाइपिंग स्किल टेस्ट शेल बी टू द एक्सटेंट ऑफ 8 टाइम्स द वैकेंसीज। ठीक है, 8 गुना, मतलब CBT 1 जब क्वालिफाई कर जाएंगे उसके बाद 8 गुना बच्चे को ये टाइपिंग टेस्ट के लिए लेगा। ठीक है,
उसके बाद based on the merit of the candidates in second stage CBT, when a candidate is qualified first stage CBT and shortlisted for second stage OBC will be continue to be considered OBC। अच्छा, अगर इसमें क्या लिखा था कि अगर कोई बच्चा ओबीसी से क्वालिफाई करता है मान लीजिए, ठीक है, तो आगे भी वो ओबीसी ही रहेगा, चेंज नहीं होगा। ठीक है, समझ गए बात को। अब आगे चलिए, आगे क्या है, बात आती है नेगेटिव मार्किंग की, जो का बहुत सवाल आता है कि नेगेटिव मार्किंग कितना है। तो भैया 1/3 आपका नेगेटिव मार्किंग है, 1/3 आपका नेगेटिव मार्किंग है। मतलब अगर आपका 1 मार्क्स का एक क्वेश्चन है तो 0.33 मार्क्स आपका कट जाएगा अगर आप एक क्वेश्चन को गलत करिएगा तो नेगेटिव। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ये सब आप लोग खुद पढ़ लेंगे, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं मैं वो डील कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये फिज़िकल वाला मेडिकल कुछ गाइडलाइंस दिया हुआ है, इसको आप लोग देख लेना। उसके बाद उसके बाद आपका, हाँ, फ़ी वाले में चलते हैं, फ़ी सेक्शन में। तो आपका 500 फ़ी लग रहा है भाई, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है फॉर ऑल कैंडिडेट्स एक्सेप्ट द फी कंसेशन कैटेगरीज मेंशन बिलो सीरियल नंबर 2 आउट ऑफ दिस फी ऑफ 500 एन अमाउंट ऑफ 400 शैल बी रिफंडेड ड्यूली डिडक्टिंग बैंक चार्जेस एंड अपीयरिंग इन फर्स्ट स्टेज सीबीटी। जब आप फर्स्ट स्टेज सीबीटी दे देंगे, सीबीटी 1 जब आप दे देंगे ना, तो आपका ये 500 में से 400 वापस हो जाएगा। इसमें 400 में से कुछ बैंक चार्जेस 10 रुपये या 20 रुपये कटता है, आपका 390-91 रुपये के आसपास आपका अकाउंट में आ जाएगा। ठीक है, और ये था जो 500 रुपये है, ये आपका एससी के लिए नहीं है और एसटी के लिए नहीं है, ना फीमेल के लिए है। ये आपका सिर्फ ओबीसी वालों के लिए है और यूआर वालों के लिए। ठीक है, और बाकी सब ओबीसी और यूआर को छोड़ के, ओबीसी यूआर को छोड़ के आपका सबका कितना है, 250 है। ओबीसी और यूआर वालों को छोड़ के आपका 250 रुपये लगेगा। ठीक है, रिफंडेड, और 250 का 250 आपका रिफ़ंड कर दिया जाएगा, पूरा पैसा वापस। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगर बीच में आपको कोई भी डाउट आता है तो आप आराम से कमेंट करना, मैं बाद में बना दूंगा इसके लिए वीडियो। ठीक है, कोई चीज़ छूट जाएगा उसको मैं बाद में बता दूंगा। इधर और भी नीचे बहुत सारी चीज़ें हैं बताने लायक। हाँ, नीचे जा रहा हूँ। हाँ, तो आपका भैया CBT 1 जो होगा, CBT 1 जो होगा वो कितने मार्क्स का होगा, टोटल 100 मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का, 100, क्योंकि टोटल 100 क्वेश्चन होते हैं और 100 मार्क्स के होते हैं। ठीक है, तो इसमें आपको टाइम प्रोवाइड किया जाएगा 90 मिनट्स, 90 मतलब 1.5 घंटा आपको दिया जाएगा, जिसमें 40 नंबर का जीके रहेगा, 30 नंबर का मैथ्स रहेगा और 30 नंबर का रीजनिंग रहेगा। इसके लिए एक प्रॉपर सिलेबस के लिए मैं अलग सी वीडियो बना दूंगा, तो आप वो देख लेना। ठीक है, अगर आप CBT 1 क्वालिफाई करते हैं उसके बाद आपका CBT 2 होता है, वो भी आपका 90 मिनट्स का होगा, जिसमें 50 ठो जीके जीएस, 35 मैथ्स, 35 रीजनिंग आएगा, टोटल 120 क्वेश्चन आएंगे, 120 मार्क्स के। नेगेटिव मार्क आपको बता दिए हैं, 1/3 कटेगा आपका। ठीक है, चलिए वैकेंसीज देख लेते हैं। गुड्स ट्रेन मैनेजर जो है ये लेवल 5 का जॉब है आपका। ठीक है, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट ये भी लेवल 5 का है। जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइप ये भी लेवल 5 है। चीफ कॉमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर ये भी लेवल 6 का है। स्टेशन मास्टर भी आपका 6 का है। तो यहाँ फर्स्ट वाला के लिए देखिए, गुड्स ट्रेन मैनेजर के लिए सिर्फ आपका CBT 1 और CBT 2 देना है। ठीक है, उसके बाद सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए आपका CBT 1, 2 देना है और टाइपिंग स्किल टेस्ट देना है। ठीक है, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के लिए आपको इसमें भी टाइपिंग, मतलब 2 गो में आपका टाइपिंग मांगा है, एक 2 नंबर वाले में, एक 3 नंबर वाले में। ठीक है, 4 में आपका है चीफ कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर, इसमें आपको कोई भी टाइपिंग नहीं देना है। ठीक है, उसके बाद स्टेशन मास्टर में जैसे मैंने कि आपको बताया कि CBAT देना पड़ेगा, कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, सिर्फ स्टेशन मास्टर वाले को। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। आगे तो ऐसा कुछ है नहीं, जिनको फोटोग्राफ, यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म्स वगैरह दिए हैं सब चीज़ के, एब्रीविएशंस वगैरह। ये सब सर्टिफिकेट का फॉर्मेट दिया हो कि इसी फॉर्मेट में आपका सारे सर्टिफिकेट रहना चाहिए। ठीक है,
अगर आप लोगों का कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर दो, मैं कमेंट में आपका सारा रिप्लाई दे दूंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें देखिए आरआरबी वाइज वैकेंसीज दी गई हैं। भोपाल में जैसे 0, इधर टोटल 155 वैकेंसीज़ हैं। भोपाल में कितनी है? भोपाल में टोटल 155 वैकेंसीज़ हैं, ठीक है। आरआरबी बेंगलुरु में 496 है, आरआरबी अजमेर में 132 है, आरआरबी अहमदाबाद में 516 है, ठीक है। और आरआरबी भुवनेश्वर में 758 वैकेंसीज़ है, आरआरबी बिलासपुर में 649 है, आरआरबी चंडीगढ़ में 410 है, आरआरबी चेन्नई में 436 है, आरआरबी गोरखपुर में 129 है, आरआरबी गुवाहाटी में 516 है, आरआरबी जम्मू श्रीनगर में 145 है, आरआरबी कोलकाता में 1382 है, आरआरबी मालदा में 198 है, आरआरबी मुंबई में आपका 827 है, मुजफ्फरपुर में आपका 12 वैकेंसी है टोटल, ठीक है। प्रयागराज में आपका टोटल 227 वैकेंसी है, ठीक है। पटना में 111 वैकेंसीज़ है, 322 आपका रांची में है, सिकंदराबाद में 478 है, सिलीगुड़ी में आपका 40 वैकेंसी है सॉरी। आरआरबी तिरुवनंतपुरम में आपका 81 वैकेंसीज़ है, ठीक है। तो चलिए ये पूरा नोटिफिकेशन ख़त्म हो गया। अब इस वीडियो से रिलेटेड आपको जो भी डाउट आएगा, ठीक है, तो आप मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ठीक है। मैं आपको प्रॉपर उसके लिए गाइड कर दूंगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करना, लाइक कर देना, ठीक है ना, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए, थैंक यू सो मच।